हेलो एवरीवन, वेलकम टू परीक्षा किंगडम। दोस्तों, उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है जो आरआरबी एनटीपीसी में टाइपिंग टेस्ट कर रहे हैं इस समय और लेवल 2 और लेवल 5 की पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट देने वाले हैं। आप लोगों का सिटी इंटीमेशन आ गया है, तो आप साइट पर जा कर के और लॉगिन करेंगे। यहाँ से पंजीकरण संख्या डालेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ DDYMMYY फॉर्मेट में डाल करके लॉगिन करने के बाद आपको ऐसा दिखेगा। तो यहाँ पे लिखा होगा टेस्ट सिटी, जैसे इसमें बरेली दिया हुआ है। टेस्ट स्टेट उत्तर प्रदेश, और ये देखो 12 अगस्त को 2022 को एग्ज़ाम है। और इसमें शिफ्ट लिखा हुआ है तीसरा, और टाइपिंग लैंग्वेज है इंग्लिश। ठीक, इसके बाद में इसमें इंस्ट्रक्शन भी देख सकते हो। इसमें देखो लिखा हुआ है, अभी ये आपका एडमिट कार्ड नहीं है, ये आपका सिटी इंटीमेशन है। 4 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपका टेस्ट डेट दी है यानी एग्ज़ाम डेट दी है, उससे 4 दिन पहले आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो जाइए साइट पर और फटाफट अपना देख लीजिएगा कि आपका सिटी कहाँ पे पड़ा है। उसी हिसाब से अपने टिकट बुक कर लीजिएगा, क्योंकि आपको वहाँ जल्दी पहुँचना होगा। तो अपना देख लीजिएगा। मिलते हैं अपने अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहिए। जय हिंद।